एक जंगल में बहुत सुख शांति रहती थी। वहां पर जो सभी पक्षी थे आपस में भाईचारे के साथ रहते थे। वहीं पर कुछ कबूतर भी रहते थे। एक दिन कबूतर भोजन की तलाश में जा रहे थे। तभी उन्हें जमीन पर कुछ दाने पड़े हुए दिखाई पड़ते हैं। दोस्तों, देखो वहां पर कुछ भोजन नजर आ रहा है। तो फिर चलो, देर किस बात की, पार्टी करते हैं। और सभी कबूतर भोजन के लिए जमीन पर उतर जाते हैं। परंतु उन्हें ये समझते बिल्कुल भी देर नहीं लगती है कि अब वे एक बड़ी मुसीबत में फंस चुके हैं।